अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शफ़ीक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेडिसिन इन्फॉर्मेशन उर्दू। व्यूअर्स, मैं आज इस सिरप के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा। यह है पेक्टोस कॉफ सिरप। ये टाइबरोज़ फार्मा की प्रोडक्ट है। ये सिरप एक कॉफ सिरप है और ये एक शुगर फ्री कॉफ सिरप है। ये सिरप नज़ला ज़ुकाम, एलर्जी की वजह से होने वाले दीगर मसाइल, सीने की जकड़न में बहुत मुफीद तस्वर की जाती है। इस सिरप में मौजूद साल्ट खांसी और एलर्जी के लिए बहुत मुफीद तस्वर किए जाते हैं। वीवर्स, अगर इसकी मिकदार खुराक पर बात की जाए तो 1 साल से 6 साल तक के बच्चों के लिए 1 चाय का चम्मच दिन में 3 बार और 6 से 12 साल तक जो बच्चे हैं उनके लिए 1 से 2 चाय के चम्मच दिन में 3 बार और 12 साल से ज़ायद जो लोग हैं उनके लिए 2 चाय के चम्मच दिन में 3 बार इस्तेमाल किए जा सकते हैं। व्यूअर्स, इस सिरप के इस्तेमाल से आपको कुछ मामूली नौयत के मुज़र असरात भी हो सकते हैं, मसलन नींद का आना, गनूदगी, सर दर्द। इसके अलावा ये सिरप इस्तेमाल करने वाले जो हमला ख़वातीन होती हैं वो इस्तेमाल नहीं कर सकती। दूध पिलाने वाली माओं में भी ये सिरप डॉक्टर्स की हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करनी चाहिए। ऐसे मरीज़ जो अल्कोहल यानी शराब पीते हैं वो भी इस सिरप का इस्तेमाल डॉक्टर की हिदायत के मद्देनज़र हिदायत के मुताबिक करें। वीवर्स, मेरे तजर्बे के मुताबिक ये बच्चों के लिए एक बहुत ही मुफीद एंटी कॉफ सिरप है। वीवर्स, आखिर में आपसे गुजारिश है कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को लाइक करें। वीवर्स, आपकी हौसला अफजाई का बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।